3 हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। यहाँ देखो गाइस, हमें वेल्डिंग मार रहे आज। उनकी बोले यजमान वेल्डिंग के काम में है बहुत पैसा कर ले को, लेकिन वो पैसा कमाए तक कितनी गैंग फिर हमना मालूम यजमान। पंखा जला ले को, मुंह जला ले को, हाथा में को मिले कर ले को, यह नहीं है स्कीमा। तुम ना दिख रहा आराम से मारे जाओ को, लेकिन ये जब पंखा जलती देखो, हाँ मज़ा मज़ा रात को करिश्मा अच्छे ख्वाब में बाद में। ये दिखने में छोटी मशीन यजमान, लेकिन ये मशीन में एकदम लेट फुट को मारी तो मुंह पूरा चिन्या हो जाता है यजमान। हाँ बोलना खाली बोलना नहीं यजमान, ऐसी जगह हम खड़ को कामा करते हैं हमारे बिल्डर। हाँ सल्यूट मारना हमारे भाइयों को, लाइक करो, कमेंट करो, फॉलो करो। तो अल्लाह हाफिज़।